गाइस कई बार आपके एसी से फरफराहट की साउंड या हवा फंसने जैसी साउंड आपको समझ में आती है। उस कंडीशन में आपको ये फिल्टर को चेक कर लेना चाहिए कि इस फिल्टर का क्या कंडीशन है। जब ये फिल्टर अच्छी तरह से चोक हो जाता है, बिल्कुल एयर पास नहीं करता है, तो इस फिल्टर को हमें पानी के प्रेशर से अच्छी तरह से क्लीन कर लेना चाहिए, जिससे एयर का फ्लो बना रहे और आपके एसी से कोई भी प्रकार का साउंड ना आए। इसके बावजूद भी गाइस अगर आपके एसी से साउंड आ रही है तो उस कंडीशन में आपको इसका ब्लोअर चेक कर लेना चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं इसका ब्लोअर कितना डस्ट इसमें भरा हुआ है। ये जब भी चलेगा तो इसमें जैसे लगेगा कि हवा फंस रहा है। इसको भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना चाहिए या किसी स्किल टेक्नीशियन से इसको अच्छी तरह से सर्विस करवा देना चाहिए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।